अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं राजा मिर्ज़ा। आप देख रहे हो गुड नेम RM चैनल। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है कुछ MP3 का। ये MP3 है, बनने के लिए आया है। तो मसला इसमें ये है, ये ऑन नहीं हो रहा, मर चुका है। इसका आज ऑपरेशन होगा, तो देखते हैं कहीं कोमा में तो नहीं गया हुआ है। तो चेक करते हैं, इसको खोल के इसका ऑपरेशन करते हैं। इसको कुछ शॉर्ट बॉट लगे, ये देखो उसकी धड़कनें वापसी आ जाए आज। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। तो वीडियो पे अगर आप नए हैं तो वीडियो को सब्सक्राइब लाजमी करें। तो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक भी लाजमी करना। चलते हैं वीडियो की तरफ।
दोस्तों देख सकते हो ऑपरेशन तो कामयाब हो चुका है। अभी चेक करते हैं। ये देखो जिंदा भी हो चुका है। तो अभी ड्रिप लगाइए, खून की बोतल चढ़ी हुई है। अब देखो, तो आज के लिए फिर इतना ही। एक नई वीडियो के साथ दोबारा मुलाकात होगी। अपना ख्याल रखना। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक लाजमी करना। तो इस तरह की जो वीडियो है आपको देखने को मिलेगी। मुझे तो इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।